सब्सक्राइब कीजिए स्वाति लाइफ एंड स्टाइल चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट ब्यूटी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। और ये बिल्कुल फ्री है। हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं बात करने वाली हूँ नेचर श्योर ब्रांड के गैनोडर्मा कैप्सूल्स के बारे में। इसी सेम ब्रांड का 2 और प्रोडक्ट्स भी मैंने ऑलरेडी ट्राई किया है और उनके रिजल्ट्स काफ़ी इम्प्रेसिव है। नेचर श्योर के और भी कई सारे हेल्थ केयर आइटम्स हैं, तो चलिए आज गैनोडर्मा के बारे में थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं। ये एक आयुर्वेदिक फार्मूला है। स्टैमिना, एनर्जी और एंड्योरेंस को बूस्ट करने के लिए गैनोडर्मा कैप्सूल्स हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रेंथन करता है और बीमारियों से लड़ने की क्षमता को इम्प्रूव करता है। ये प्रोडक्ट क्लेम करता है कि ये 100% टॉप ग्रेड गैनोडर्मा लुसिडियम यानी कि रेशी मशरूम से बना है। इसे लिंगजी भी कहा जाता है। ये रेशी मशरूम ऑफ इमॉर्टलिटी के नाम से भी जाना जाता है। एक्चुअली गैनोडर्मा यानी कि रेशी मशरूम 4000 सालों से इंडिया, जापान, कोरिया एंड चाइना में मेडिसिनल पर्पस में यूज़ किया जाता है। गैनोडर्मा के और भी कई सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं, जैसे स्ट्रेस एंड फैटिग को रिड्यूस करने के लिए, लिवर, किडनी, जॉइंट्स, लंग्स, हार्ट, ब्रेन एंड डाइजेस्टिव डिजीजेस को ठीक करने के लिए, कुछ वायरल इन्फेक्शंस जैसे इन्फ्लुएंजा, स्वाइन फ्लू, ब्रोंकाइटिस को क्योर करने के लिए, गैस्ट्रिक अल्सर, डायबिटीज, इंसोम्निया, हाइपरटेंशन, कोलेस्टेरॉल को कंट्रोल में लाने के लिए गैनोडर्मा बेनिफिशियल है। इसके अलावा गैनोडर्मा को ट्यूमर ग्रोथ सप्रेस करने के लिए भी इफेक्टिव माना जाता है। आपको ये कैप्सूल्स दिन में 2 बार लेनी है। ब्रेकफास्ट और डिनर के 30 मिनट्स पहले एक बार में 2 कैप्सूल्स लेनी है। इस बॉटल में 60 कैप्सूल्स है और इसका प्राइस है 1480 रुपीज़। प्रोडक्ट के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ये मेडिसिन 100% नेचुरल, सेफ एंड इफेक्टिव है। इसे मेन एंड वुमेन हर कोई ले सकता है। लेकिन अगर आप कोई और मेडिसिन ऑलरेडी ले रहे हैं किसी और वजह से, या फिर प्रेग्नेंट एंड ब्रेस्ट फीडिंग लेडी इसे यूज़ नहीं कर सकते हैं। अदरवाइज आजकल के भागदौड़ भरी जिंदगी में एनर्जी लेवल ज़्यादा रहना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और इतना पोल्यूशन में हेल्दी रहने के लिए और बीमारियों से बचने के लिए कोई हेल्थ सप्लीमेंट लेना भी ज़रूरी है। इसलिए पौष्टिक खाना, अच्छी नींद और कोई हेल्थ ड्रिंक के साथ हम अपने रूटीन में गैनोडर्मा भी ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और इस वीडियो को प्लीज़ लाइक भी करना और शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ। इट वुड मीन अ लॉट टू मी। Thank you so much for watching and I will see you all soon in my next video. Till then, bye.